Dear students, today I will tell you the design problem of fall. Now, here the data is given to you. Design a Sarda type fall for the following data. Full supply discharge, this is given 40 cumex. Now, here you see that this data is given in the form of upstream upon downstream. Sometimes there is difference in the data in the upstream and in downstream, so both the data has to be given. And sometimes it is same as discharge. Here it is 40 cumex upstream and downstream, so it is written as 40 cumex. And full supply level, this is the level of water in the canal, the highest level in the water of the water in the canal. On the upstream side it is 218.30, and on the downstream side it is lower than this because you have provided fall here, so this is 216.80. so now full supply depth, the depth of water on upstream side as well as on both stream side is same, it is 1.8 meter. Bed width, it is also same, 26 meter and 26 meter on upstream and downstream, but the bed level will be different. Bed level on upstream side is 216.5 and on downstream side it is 215, and the drop is equal to 1.5. drop means amount of fall, by how much amount you are lowering the bed from upstream to downstream side, and this is 1.5 meter. Here actually meter should also be written, which has been missed here. One thing more, you can see here the difference of upstream bed level and downstream bed level, this is also 1.5. if you subtract 215 from this figure, you will get 1.5, because this is the difference in bed level, the amount of fall is the difference in bed level. Similarly, you can also see the difference between upstream FSL and downstream FSL. This is also, if you subtract this figure from this figure, then this will come out to be 1.5. so nariba. So sometimes if in the problem of design this drop is not given directly, then there is no need to panic. If the bed level, the level of the bed on the upstream and downstream is given, the difference of these two figures will give you the drop. And suppose even the bed level is not given, then you will be given FSL. So the difference of FSL and upstream FSL and downstream FSL will give you the amount of fall. And the depth of flow is given, then if you subtract 1.8 from these two figures, then you will get bed level. ये भी आपको इसी डेटा से मिल जाएगा. If bed level is not given, but you have been given full supply level and full supply depth, then subtract depth from water level, you will get the bed level on upstream as well as on downstream side. Now here the Bliss coefficient is given as 8, that will be used to find out the length of impervious flow, that I have explained to you already in the second lecture of design of fall, in which I had explained the Bliss theory. Now we will go to the solution, calculation of H and D. Understand, we have to refer to the figure, and for this you should open out the figure in your notes, and then you will be able to understand this procedure very well. But I will be showing you the figure here also. Since the discharge is more than 14 cumex, trapezoidal crest will be adopted. This I have told you in the design procedure, that if the discharge is up to 14 cumex, you have to adopt rectangular crest, and if it is more than 14 cumex, you have to adopt trapezoidal. So here the discharge is 40 cumex, more than 14, so trapezoidal crest has to be adopted for this canal, for this fall. Now discharge through trapezoidal crest is given by this formula. This formula you have already seen in the procedure. The here the coefficient is 1.99, and for the rectangular crest it was 1.835, but for trapezoidal it is 1.99. so this formula we will use to find out the capital H, the value of H. L
we know B, we have to calculate. This is B top. Now width of canal is equal to 26 meter as it is given in the problem. So L, the length of crest will be equal to 26. The length of crest is always equal to width of canal. This Q is given to you, 40 Q max. And B, you have to find out. If you can get B, L you know, Q you know, then you can find out the value of H from this equation. But one problem is here, that in the expression of B, again you are getting H, the unknown quantity. So how you can calculate B when this H is unknown? So for this we will use an alternative method alternative method to find out H plus D. So here this equation is written, equation number 1 is given to you, in which it is shown that H plus D, this is equal to D plus drop in bed level. Now this I have to explain with the help of figure. H plus D is equal to D plus drop in bed level. Let's move to the figure. Now you see here, H plus D, where is H? This is H and this is D. So which distance is required? Which distance we require? We require the distance from this upstream water level up to downstream bed of the canal. This is H plus D. यहाँ से लेके और यहाँ तक, मतलब अगर इसको यहाँ पर करें तो ये D यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक D हो जाएगा, ठीक है? तो एक मिनट मैं पेन सेलेक्ट कर लूँ। You can see here, देखिए this is D. So what will be H plus D? यहाँ से लेके again I have to draw from this point, say up to this point, यानी यहाँ तक. So this distance is H plus small d. How you can calculate this distance? This is given as d plus drop in bed level. देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक तो आप आ गए d, ठीक है? And from this point up to this point, what is this distance? This is drop in bed level, which is given to you as 1.5. And this capital D is given to you as 1.8. So 1.5 plus 1.8 is given to you. So this is equal to H plus D. So my baat, from the figure I think this should be clear to you now. देखिए here it is written H plus D is equal to D plus drop in bed level. So this is D, capital D, and this is drop in bed level. So this comes out to be 3.3. So 3.3 will be placed instead of H plus D. ये यहाँ पर रख दिया जाएगा. So we will get the value of B. So 0.55 under root 3.3, you are getting 0.999, and this equals to 1 meter roughly. Now in place of B you have written 1, and in place of L you have written 26,
which is the width of the canal, and H you can find out because Q is 40 and everything is known to you. Here 40 has been written in place of Q and only H is remaining here. So ye powers jo hain H ki jod jayenge because the base is same, so powers will be added up and you will get H is equal to 0.8569, which you can approximate at 0.86 meter. Understand? So you have got H. Now you can substitute this value of H in this equation. यहाँ पर रख दें आप इसको H को, ठीक है? तो यहाँ पर क्या था, H plus D is equal to 3.3, तो H आ गया 0.86, तो यहाँ से small d निकल आएगा. देखिए H कितना आया, 0.86 प्लस D इज इक्वल टू 3.3, सो D इस विल बी इक्वल टू 3.3 माइनस 0.86, so this will come out to be 2.44. meter, I think it is. Yes, 2.44 meter. ये यहाँ पर आ गया d, small d, जो downstream side में है. Now, height of crest above bed, this will be equal to d minus h. आप इसको फिगर में फिर देख लें. हाइट ऑफ क्रेस्ट अबव बेड इज इक्वल टू, ये अपस्ट्रीम साइड में है वाटर डेप्थ में से स्मॉल एच आप सॉरी कैपिटल एच घटा दें तो स्मॉल एच आ जाएगा. इसको मैं आपको फिगर में फिर से दिखा देता हूँ. देखिए हाइट ऑफ क्रेस्ट अबव बेड ये स्मॉल एच है. स्मॉल एच कैसे निकलेगा, कैपिटल डी में से आप कैपिटल एच घटा दीजिए तो स्मॉल एच मिल जाएगा. दिस शुड बी क्लियर टू यू फ्रॉम दिस फिगर. आई वॉन्ट टू कैलकुलेट स्मॉल एच. हाउ यू कैन कैलकुलेट, वी हैव टू सब्ट्रैक्ट स्मॉल सॉरी कैपिटल एच फ्रॉम कैपिटल डी. स्मॉल एच निकालने के लिए डी में से कैपिटल एच को घटा दीजिए. ये इसमें से माइनस हो जाएगा डी में से, तो बचेगा क्या, यही बचेगा स्मॉल एच विच इज हाइट ऑफ क्रेस्ट अबव अपस्ट्रीम बेड लेवल. ठीक है, लेट्स अगेन मूव टू दैट पॉइंट. हाइट ऑफ क्रेस्ट अबव बेड दिस इज स्मॉल एच इक्वल टू 1.8 माइनस 0.86. ये डी वॉज 1.8 डेप्थ ऑफ फ्लो and capital H you have just now calculated 0.86, so small h is equal to 0.94 meter. Now we will go to the design of crest. For design of crest, this trapezoidal crest we have already adopted due to discharge more than 14 qmax, so this has been written. Now first we have to calculate the velocity of approach. For the velocity of approach will be calculated q upon a. So we have to find out this area Q. We know it has been given in the problem, and area of cross section of canal we have to find out. The side slope of the canal has been assumed as 1:1. As I told you, the general expression for area for trapezoidal section was BD plus ND square for slope n:1. Understand? So if slope is 1:1 means n is equal to 1. So here you will put 1. In the some of the previous problems, the slope was 0.5:1. So n was half. So here you have written 0.5 d square लिखा था आपने, ठीक है? अब यहाँ पर 1:1 है,
तो आपने यहाँ पर 1 लिख दिया, ठीक है। तो अब बी आपको मालूम है, इट इज 26 विड्थ ऑफ कैनाल, एंड डी 1.8 डेप्थ ऑफ कैनाल यू आर गिवन। तो ये वैल्यूज यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दी, 26 एक्चुअली इसमें ऐसा ही प्लस यू हो गया कि डी बाहर ले लिया इसमें, डी यहाँ भी था यहाँ भी था, तो डी बाहर ले लिया, तो डी स्क्वायर के बजाय यहाँ पर डी हो गया, एक डी अंदर आ गया, यहाँ पर बी रह गया। तो दिस प्लस दिस मल्टीप्लाइड बाई 1.8 यू आर गेटिंग 50.04 स्क्वायर मीटर, दिस इज द एरिया। सो यू हैव पुट हियर द वैल्यू ऑफ एरिया फॉर गेटिंग द वेलोसिटी, सो वेलोसिटी विल बी 40/50.04 स्क्वायर मीटर, सो यू आर गेटिंग 0.799, सो इट इज इक्वल टू अप्रोक्सीमेटली 0.8 मीटर पर सेकेंड, दिस इज द वेलोसिटी ऑफ अप्रोच। वेलोसिटी ऑफ अप्रोच मीन्स द वेलोसिटी विद विच वाटर इज फ्लोइंग इन द कैनाल, विद विच इट इज अप्रोचिंग द फॉल। तो जो फुल उसकी जो जो वॉल जो उसका डिस्चार्ज है, दैट विल बी डिवाइडेड बाई फुल क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द कैनाल, यू विल गेट द वेलोसिटी। नाउ वेलोसिटी हेड यू हैव टू फाइंड आउट, वेलोसिटी हेड यू नो इट इज़ वी स्क्वायर अपॉन 2g, वेलोसिटी यू हैव गॉट एज 0.8, सो 0.8 स्क्वायर अपॉन 2g, जी यू नो 9.81, तो 0.032 मीटर, दिस इज द वेलोसिटी हेड। आप जानते हैं वेलोसिटी हेड क्या होता है, वेलोसिटी एनर्जी, हेड मीन्स एनर्जी, सो दिस इज वेलोसिटी हेड। अब ये वेलोसिटी हेड जो है ये FSL के ऊपर होता है, ठीक है। एंड what is the energy up to FSL, that is piezometric head, and if you add velocity head to piezometric head, that gives you total head. So velocity of upstream hence RL of upstream TEL, अब देखिए TEL क्या है, this is total energy line, अभी हमने total energy का नाम लिया था, तो total energy line क्या होगी, जो water का level है उसमें velocity head आप add कर दें तो टोटल एनर्जी मिल जाएगी, एंड द एट दैट लेवल इफ़ यू ड्रॉ अ लाइन दैट विल गिव यू टोटल एनर्जी लाइन। अभी कहिए तो इसको हम आपको दिखा देते हैं फिगर में, सो द RL ऑफ अपस्ट्रीम टोटल एनर्जी लाइन इज दिस मच, दिस इज अपस्ट्रीम FSL प्लस वेलोसिटी हेड। अपस्ट्रीम FSL आपको प्रॉब्लम में दिया हुआ है 218.30, एंड वेलोसिटी हेड यू हैव जस्ट नाउ कैलकुलेटेड, सो दीज both will be added up to give you this value, which is the RL of TEL on the upstream side, RL of upstream TEL, upstream total energy line. अब इसको हम आपको फिगर में दिखाते हैं, देखिए this is the upstream FSL water level, water level on the upstream side, so this is upstream FSL, and this is the velocity head, ye velocity head hai yahan se yahan tak, so this line will be known as total energy line on the upstream side. ye humko kaise mili, humne upstream FSL ki jo value thi usme velocity head जो इतनी वैल्यू है इसको हमने ऐड कर दिया, समझ रहे, देखिए अगेन सीट यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक की दूरी है, दिस इज नथिंग बट वेलोसिटी हेड, this is velocity head, and velocity head is v square upon 2g, you know, so this is the upstream FSL, ab ye nahi likhega isko, ye badi problem hai,
ये एफ मान लीजिए इसको, दिस इज अपस्ट्रीम एफ एस एल, अंडरस्टैंड? सो अपस्ट्रीम एफ एस एल प्लस वेलोसिटी हेड विल गिव यू अपस्ट्रीम टोटल एनर्जी लाइन। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे डाउनस्ट्रीम एफ एस एल लिखा हुआ है और ये टोटल ये एनर्जी वेलोसिटी हेड है, सॉरी दिस इज वेलोसिटी हेड, इतना इसमें अपस्ट्रीम एफ एस एल में वेलोसिटी हेड ऐड कर दिया तो डाउनस्ट्रीम टी एल आ गया, समझा रही बात? और ये एच एल क्या है? एच एल इज द हेड लॉस। अपस्ट्रीम एफ एस एल और डाउनस्ट्रीम एफ एस एल के बीच की दूरी ये एच एल कहलाती है, दिस इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ ड्रॉप 1.5 मीटर्स, ये भी समझ लीजिए एच एल का यूज़ होगा आगे चल के। सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड द अपस्ट्रीम टी एल। नाउ टोटल एनर्जी हाउ यू विल फाइंड? अपस्ट्रीम टी एल का आपको आर एल मिल गया, इस लाइन का आर एल आपको मालूम है और ये जो टोटल एनर्जी है ये हेड के ऊपर यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी जो है ये टोटल एनर्जी कहलाती है। आर एल ये क्रेस्ट के ऊपर जितनी भी जितना भी ये दूरी है यहाँ से लेके टोटल एनर्जी लाइन तक जो डिस्टेंस है, दिस इज टोटल एनर्जी ई। सो हाउ यू विल फाइंड आउट ई? यू नो द आर एल ऑफ टोटल एनर्जी लाइन, यू सब्ट्रैक्ट द आर एल ऑफ क्रेस्ट, सो यू विल गेट ई। तो ये चीज़ भी यहीं पर समझ लीजिए, अभी नेक्स्ट ई की वैल्यू हम निकालेंगे। तो टोटल एनर्जी लाइन के आर एल में से आर एल ऑफ क्रेस्ट हम माइनस कर देंगे तो आपको ई की वैल्यू मिल जाएगी। देखिए आर एल ऑफ क्रेस्ट कैसे निकलेगा, अपस्ट्रीम एफ एस एल माइनस एच। अपस्ट्रीम एफ एस एल जो है जो वाटर लेवल है और उसके ऊपर जो वाटर का हेड है कैपिटल एच जो आपने निकाला है वो हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपको आर एल ऑफ क्रेस्ट मिल जाएगा, ठीक है? अब अपस्ट्रीम टी एल में से ये आर एल ऑफ क्रेस्ट घटा देंगे तो वैल्यू ऑफ ई मिल जाएगा, जो कि अभी हमने आपको एक्सप्लेन किया है। जस्ट नाउ आई हैव एक्सप्लेन टू यू दैट हाउ यू विल गेट ई, यू हैव टू सब्ट्रैक्ट द आर एल ऑफ क्रेस्ट फ्रॉम आर एल ऑफ अपस्ट्रीम टी एल। सो आर एल ऑफ अपस्ट्रीम टी एल यू हैव गॉट हेयर बाय एडिंग इट इन द अपस्ट्रीम एफ एस एल प्लस वेलोसिटी हेड, यू हैव गॉट द आर एल ऑफ अपस्ट्रीम टी एल, अपस्ट्रीम टोटल एनर्जी लाइन का आर एल मिल गया और अपस्ट्रीम टोटल एनर्जी के आर एल से आपने आर एल ऑफ क्रेस्ट घटा दिया तो आपको ई मिल गया, वैल्यू ऑफ ई टोटल एनर्जी, दिस विल बी यूज्ड, समझ रहे हैं? अब ये चीज़ एक और एक्सप्लेन करनी रह गई, आर एल ऑफ क्रेस्ट कैसे निकला अपस्ट्रीम एफ एस एल माइनस एच। अगेन यू हैव टू गो टू फिगर, देखिए आर एल ऑफ क्रेस्ट कैसे निकलेगा, देखिए अपस्ट्रीम एफ एस एल, ये अपस्ट्रीम एफ एस एल है, इसमें से कैपिटल एच घटा दीजिए, कैपिटल एच आपने घटा दिया तो आपको ये क्रेस्ट का आर एल मिल जाएगा। यहाँ देख लीजिए दिस इज अपस्ट्रीम एफ एस एल एंड यू सब्ट्रैक्ट दिस कैपिटल एच फ्रॉम दिस अपस्ट्रीम एफ एस एल, यू विल गेट द आर एल ऑफ क्रेस्ट, है ना? आर एल ऑफ क्रेस्ट आपको इस तरीके से मिल जाएगा। तो आर एल ऑफ क्रेस्ट आपके पास आ गया है अपस्ट्रीम एफ एस एल माइनस एच, यही अभी आपको समझाया था। तो वैल्यू ऑफ ई कैसे निकलेगी, अपस्ट्रीम एफ एस एल, सॉरी अपस्ट्रीम टी एल, द आर एल ऑफ अपस्ट्रीम टी एल माइनस आर एल ऑफ क्रेस्ट, तो आपको वैल्यू ऑफ ई मिल गई 0.892। नाउ वी विल गो टू डिज़ाइन ऑफ सिस्टर्न। सिस्टर्न आपको बताया था मैंने कि दिस इज द डिप्रेशन इन द डाउन स्ट्रीम बेड लेवल, डाउन स्ट्रीम बेड लेवल को थोड़ा सा नीचे डिप्रेस कर दिया जाता है फॉर द पर्पज ऑफ एब्जॉर्बिंग द एनर्जी ऑफ द फॉलिंग वाटर, फॉलिंग नेपे ऑफ वाटर विच स्ट्राइक्स द डाउन स्ट्रीम फ्लोर, इट शुड नॉट फॉल डायरेक्टली ऑन द फ्लोर, अदरवाइज द फ्लोर विल बी एरोडेड, इट विल बी डैमेज ग्रेजुअली। सो
पूल ऑफ वाटर इज क्रिएटेड बाई डिप्रेसिंग द डाउनस्ट्रीम फ्लोर. डाउनस्ट्रीम फ्लोर को थोड़ा सा नीचे डिप्रेशन फॉर्म कर देते हैं, वहाँ पर एक पूल ऑफ वाटर बनाने के लिए, वाटर का एक छोटा सा एक पॉन्ड बनाने के लिए. सो द फॉलिंग वाटर विल नॉट डायरेक्टली स्ट्राइक द फ्लोर ऑफ द फॉल, बट इट विल स्ट्राइक द वाटर पूल. इट विल इम्पिंज इन टू द पूल ऑफ वाटर. सो फॉर क्रिएटिंग द पूल ऑफ वाटर, दिस डिप्रेशन विच इज क्रिएटेड इज नोन एज सिस्टर्न. सो हाउ मच शुड बी द डेप्थ ऑफ सिस्टर्न एंड वॉट शुड बी द लेंथ ऑफ सिस्टर्न, दिस यू हैव टू कैलकुलेट फ्रॉम दिस फार्मूला. सो डेप्थ ऑफ सिस्टर्न के लिए फार्मूला ये 1/4 ई एच एल पावर 2/3. ई इज टोटल एनर्जी विच यू हैव जस्ट नाउ कैलकुलेटेड 0.892, एंड एच एल आई हैव टोल्ड यू इट इज हेड लॉस एंड इट इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ ड्रॉप. तो देख लीजिए यहाँ पर 0.892 ई की वैल्यू रख दी गई और एच एल की वैल्यू 0.5 रख दी गई, तो एक्स की वैल्यू आ गई 0.303. एंड लेंथ ऑफ सिस्टर्न, इसके लिए फार्मूला है 5 ई एच एल टू द पावर हाफ. तो ई की वैल्यू एज यू हैव गॉट 0.892 और एच एल की वैल्यू 0.5. ये वैल्यूज यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करके इसको कैलकुलेट किया गया तो लेंथ ऑफ सिस्टर्न आ गई 5.78 मीटर. ठीक है, सो दिस विल बी राउंडेड ऑफ टू द नेक्स्ट हायर वैल्यू दैट इज 6 मीटर. वी कैन ऑलवेज गो ऑन द हायर साइड, दैट विल बी सेफ. नाउ आरएल ऑफ बेड ऑफ सिस्टर्न, जो सिस्टर्न का बेड है उसका आरएल कैसे निकलेगा, देखिए इट्स वेरी सिंपल. थोड़ा सा मैं बना दूं यहाँ पर, दिस इज द डाउनस्ट्रीम बेड लेवल एंड दिस इज द सिस्टर्न. ये सिस्टर्न है, ठीक है. अब इसकी डेप्थ कितनी है, दिस इज एक्स, ये एक्स है. तो हमको आर एल ऑफ बेड ऑफ सिस्टर्न चाहिए, ये सिस्टर्न का बेड है, इसका आर एल कैसे मिलेगा हमको, डाउनस्ट्रीम बेड लेवल में से एक्स घटा दें तो यहाँ का आर एल मिल जाएगा. तो देखिए आर एल ऑफ डाउन स्ट्रीम बेड माइनस एक्स, आर एल ऑफ डाउन स्ट्रीम बेड इज गिवन टू यू एज 215.00 एंड आर एल ऑफ एंड सॉरी द डेप्थ ऑफ सिस्टर्न जस्ट यू हैव कैलकुलेटेड हेयर एक्स इज इक्वल टू 0.303. ये आपने अभी कैलकुलेट किया है, तो इसको आप इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दें, इसके आर एल में से इसको आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो कितना मिला 214.697. So it has been rounded off to 214.7 meter. समझ रहे, देखिए इस आर एल को आपने राउंड ऑफ कर दिया. क्यों राउंड ऑफ कर दिया, बिकॉज यू सी वी आर प्रैक्टिकल पर्सन्स एंड टू प्रोवाइड दिस मच एग्जैक्टली दिस मच डेप्थ 0.303, इट इज़ अ वेरी डिफिकल्ट जॉब. और टू प्रोवाइड आर एल ऑफ दिस मच मीन्स 214, वेल एंड गुड, इट कैन बी प्रोवाइडेड, बट 0.697 दिस मच डेप्थ प्रोवाइडिंग इज वेरी डिफिकल्ट, अंडरस्टैंड. बट इफ यू राउंड ऑफ 214.7 इट बिकम्स ईजी, बिकॉज इन द फील्ड द साइंटिस्ट डू नॉट वर्क, दे आर द मैसन्स आर वर्किंग विच आर इलिटरेट पर्सन्स. So we don't have to make them fall in trouble, but they should feel easy. We should give them easy figures. So this figure they can provide, 214.7. Now if we have rounded off this RL, then this X will also change. Understand? So the revised value of X we can find out by finding out the difference of downstream bed level and bed of the cistern. So this is the value of the downstream, the RL of downstream bed, and this is the rounded off figure of RL of cistern. So we will take the difference of these two values. So the value of X, the revised value of X, we will get 0.30 meter, 30 centimeter. So
this value will be easy for any mason construction worker to provide. So we have to give them easy values. Now design of impervious floor. This was design of cistern. Cistern ki depth or length हमने डिज़ाइन कर दी. लेंथ है 6 मीटर और डेप्थ आ गई 0.3. नाउ डिज़ाइन ऑफ इम्परवियस फ्लोर. सो आई टोल्ड यू दैट हियर वी विल यूज द ब्लाइज थ्योरी टू फाइंड आउट द लेंथ ऑफ इम्परवियस फ्लोर. एंड ऑल्दो इट कैन बी डिज़ाइंड बाई खोसला थ्योरी ऑल्सो, बट खोसला थ्योरी इज नॉट इन योर कोर्स. So we will use Bly's theory, and according to Bly, the length of impervious floor is C into H, where H is the seepage head, maximum seepage head. और ये हमने आपको बताया था कि this will be equal to small d, and this is a critical case when water is filled up to the crest of the fall and no water is flowing on the downstream side. And in that case, the maximum seepage head will be equal to small d, and small d we have calculated as 2.44. So the C is given to you in the problem as 8, and HS seepage head is equal to small d, and which is equal to 2.44. So multiplication of these two numbers will give you total creep length equal to 19.5 meter. Now this creep length, this is the seepage length. This includes the depth of cutoff also. Cutoff हमने आपको बताया था sheet pile होती है. Suppose this is the impervious floor, and we have provided one cutoff here and one cutoff here. The purpose of these cutoff, these are also known as sheet piles. इनको sheet pile भी बोलते हैं या cutoff बोलते हैं. इनका पर्पज़ ये होता है कि जो वाटर एक्चुअली एनी वेयर इज देयर एंड वाटर इज फिल्ड अप टू दिस लेवल, द वाटर विच इज फिल्ड हेयर, दिस विल सीप इन टू द फाउंडेशन एंड इट विल एक्सर्ट अपलिफ्ट प्रेशर फ्रॉम इनसाइड. नीचे से अपलिफ्ट प्रेशर लगाएगा. सो इफ यू डोंट प्रोवाइड दीज कट ऑफ्स तो ये डायरेक्टली आके इस पर स्ट्राइक करता है. बट इफ़ यू आर प्रोवाइडिंग दिस कट ऑफ देन सीपेज वाटर विल हैव टू टेक सर्किटोस पाथ, इस तरीके से फ्लो करेगा. एंड वाइल फ्लोइंग दिस वे इट्स इफेक्ट विल गेट रिड्यूस्ड. सो दिस इज द फंक्शन ऑफ दिस कट ऑफ. इसलिए हम कट ऑफ प्रोवाइड करते हैं सीपेज वाटर के प्रेशर को कम करने के लिए. और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि आप स्ट्रीम साइड में जो भी डेप्थ प्रोवाइड करें कट ऑफ की, डाउन स्ट्रीम साइड में उससे ज़्यादा प्रोवाइड करनी होती है. और इसकी वैल्यू 1 से लेकर 3 के बीच में रखी जाती है विद ग्रेटर वैल्यू इन डाउन स्ट्रीम साइड. नाउ हेयर अप स्ट्रीम कट ऑफ हम इसको अज्यूम करना है, हमको 1 से लेकर 3 के बीच में कोई वैल्यू अज्यूम करना है. अब यहाँ पर D1 यानी अप स्ट्रीम कट ऑफ इसको 1 मीटर अज्यूम किया गया है और D2 1.6 मीटर अज्यूम किया गया है. दिस इज़ नॉट ए हार्ड एंड फास्ट, यू कैन चेंज इट. आप इसको 1.1 कर सकते थे, इसको 1.5 कर सकते थे, आप इसको 0.9 कर सकते थे, इसको आप 1.4 कर सकते थे, 1.5 या 1.7. इट शुड बी बिटवीन 1 and 3 एंड लेसर वैल्यू ऑन द अपस्ट्रीम कट ऑफ एंड ग्रेटर वैल्यू फॉर द डाउन स्ट्रीम कट ऑफ. ये ध्यान रखना है. देखिए इसमें 1 है तो यहाँ पर 1.6 प्रोवाइड किया गया है. यहाँ लिखा भी अज्यूम डेप्थ ऑफ कट ऑफ फ्रॉम 1 to 3 मीटर, ग्रेटर वैल्यू इन डाउन स्ट्रीम एंड लेसर वैल्यू इन अप स्ट्रीम. तो अब देखिए वर्टिकल क्रीप लेंथ कितनी हो गई. वर्टिकल क्रीप लेंथ कौन सी हुई, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक. इसको अगर हम टोटल क्रीप लेंथ में से वर्टिकल क्रीप लेंथ अगर हम माइनस कर दें तो हमारे पास क्या बचेगी, हॉरिजॉन्टल क्रीप लेंथ बचेगी. हॉरिजॉन्टल क्रीप लेंथ होगी यहाँ से लेके यहाँ तक. सो दैट विल बी द लेंथ ऑफ हॉरिजॉन्टल फ्लोर. सो वर्टिकल क्रीप लेंथ क्या हो जाएगी, 1 + 1.6, दिस इज द डेप्थ ऑफ अपस्ट्रीम एंड डाउन स्ट्रीम कट ऑफ. इन दोनों को ऐड कर दिया और 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, बिकॉज सीपेज ऑफ वाटर विल बी ऑन बोथ द साइड, दोनों साइड में होगा, इसलिए इसको डबल करना होगा.
So 5.2 meter is the vertical length of creep or vertical length of seepage of water. Now from 19.5, which is 19.5, which is the total creep length, 5.2 has to be subtracted. This is the vertical creep length. So you will get 14.3, which is the horizontal creep length. So length of horizontal floor will be equal to horizontal creep length, that is 14.3. But this will be this has been rounded off to 14.5 कर दिया इसको. नेक्स्ट राउंड फिगर इसके लिए. नाउ आपको बताया था कि जो टोटल फ्लोर लेंथ है उसमें से कुछ फ्लोर लेंथ डाउनस्ट्रीम साइड में प्रोवाइड करना मस्ट है. देखिए जैसे आपकी फिगर अभी मैंने बनाई थी ये वाली, इसमें डाउनस्ट्रीम साइड में यानी यहाँ से लेके यहाँ नहीं लिखा है, यहाँ से लेके यहाँ तक की फिगर, ये फिगर में यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है दिस इज एल डी, दिस इज दिस मस्ट बी प्रोवाइडेड. इतना मतलब टोटल जितनी भी लेंथ आई है उसमें से एल डी अमाउंट डाउनस्ट्रीम साइड में प्रोवाइड करना मस्ट है. और उसके बाद जो बचेगी दैट विल बी प्रोवाइडेड अंडर एंड अपस्ट्रीम ऑफ द क्रेस्ट. इसके लिए इतना हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन डाउनस्ट्रीम साइड में क्योंकि यहाँ पर वाटर एनर्जी बहुत होती है इसलिए इसके लिए फार्मूला दिया गया है कि इतनी लेंथ आपको ज़रूर प्रोवाइड करनी है. ठीक है, सो दिस एल डी हैज़ टू बी कैलकुलेटेड. एल डी की क्या एक्सप्रेशन है, डी प्लस 1.2 प्लस एच एल, इसको ट्वाइस करना है. तो डी डेप्थ ऑफ वाटर है 1.8 इसमें रख दिया गया और 1.2 फार्मूले में है, एच एल की वैल्यू 1.5 है. सो दिस कम्स आउट टू बी 7.5. ठीक है, ये 7.5 हो गया. तो एल डी को जो है 8 कर दिया गया है, कोई ज़रूरी नहीं है. आप इसको ऐसा करें कि 14.5 है, 14.5 माइनस 7.5 ये घटा दें तो कितना आ जाएगा, 7 आ जाएगा, 7 मीटर डायरेक्टली, 7 मीटर यू आर गेटिंग. सो 7.5 मीटर इज़ टू बी प्रोवाइडेड ऑन द डाउनस्ट्रीम साइड एंड रिमेनिंग 7 मीटर इज़ टू बी प्रोवाइडेड अंडर एंड अपस्ट्रीम ऑफ द क्रेस्ट. मतलब अगर आप फिगर देखें तो ये जो एल डी है ये हो गया 7.5 मीटर और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ है ये हो गई 7 मीटर. ठीक है, तो ये आप इस ये लेंथ ऑफ फ्लोर हो गया. नाउ डाउनस्ट्रीम विंग्स, अब डाउनस्ट्रीम विंग्स को वर्टिकल रखना है अप टू लेंथ ऑफ 5 to 8 टाइम्स दिस वैल्यू. प्रोसीजर में बताया गया था 5 to 8 टाइम्स अंडर रूट एच एल ई, तो यहाँ पर उसके बीच का ले लिया गया है 6 इंटू अंडर रूट एच एल इंटू ई. तो एच एल की वैल्यू जो है वो 1.5 है और ई की वैल्यू 0.892 है. तो ये इसको रख के यहाँ पर 6 से मल्टीप्लाई किया गया तो 7 मीटर आ गया. तो 7 मीटर तक आपको डाउनस्ट्रीम विंग्स को वर्टिकल रखना है, उसके बाद फिर उसकी वार्पिंग शुरू होगी. देन द विंग्स में बी वार्प टू अ स्लोप ऑफ 1:1 स्लोप, यानी 7 मीटर तक डाउनस्ट्रीम जो वॉल्स हैं वो वर्टिकल रहेंगी और उसके बाद फिर उनकी उनका स्लोप शुरू होगा फ्रॉम वर्टिकल टू 1:1 स्लोप. डाउनस्ट्रीम पिचिंग, अब बेड के ऊपर पिचिंग जो प्रोवाइड की जाएगी इसके लिए आपको एक टेबल दिया गया है प्रोसीजर में, वहाँ से आप एच की वैल्यू 0.86 के अकॉर्डिंग जो एक्सप्रेशन है वो देखेंगे तो इतनी ये वाला एक्सप्रेशन मिलेगा 9 × 2 × एच एल, एच एल है 1.5 तो इससे ये 12 मीटर लेंथ आ गई कि 12 मीटर तक आपको ब्रिक पिचिंग प्रोवाइड करनी है और उसके बाद फिर विंग्स जो हैं उसके स्लोपिंग हो जाएंगे. तो इस पार्ट को आप स्किप कर सकते हैं बिकॉज दिस टेबल विल नॉट बी गिवन टू यू इन द एग्जामिनेशन. और उसके बाद फिर ये साइड पिचिंग है, इसको बस ऐसे ही लिखना होता है, इसमें कुछ कैलकुलेशन नहीं है, सारे ये इसमें अजम्पशंस हैं, ये सब अज्यूम किया गया है, ये सब अज्यूम इसको इसी तरीके से लिख देना होता है इसमें. सो दिस फिनिशेज दिस डिज़ाइन प्रॉब्लम ऑफ द फॉल ऑफ फॉल विच इज़ सारदा टाइप फॉल, उसका डिज़ाइन की ये प्रॉब्लम जो है ये कंप्लीट कर दी गई है.
and this also finishes your course. So I wish you all the best to you people.